था शकील को हमारे ऑफिस आप इसकी बैटरी को मैं बैठ के अपने पास रखता हूँ। बड़ी अच्छी बात है नहीं उनको तो वो मैंने जल्दी कहा कि उसने मुझे 1 हफ्ते के बाद वापस किया 8 दिन के बाद मेरे पास जिस दिन आया रात को मेरे पास 8 बजे आ रहा है खुला हुआ था उसका मुझे लगता है वही फिर उसने उससे हुआ नहीं होगा क्योंकि मुझे तो उसने उसकी अपनी दुकान तो खुले एरिया के अंदर है हो सकता है कि कोई और आए हो नहीं हो सकता है ये हो मुझे नहीं पता लेकिन ये 3 बीफ का प्रॉब्लम क्या करेंगे बेटी अब इसलिए मैं दोबारा उसके पास ठीक है लूजिंग का बाहर करते ना तो चांसेस होते हैं पास से कुछ पता थोड़ा होगा आप लोग जगह से होते हैं तो अब ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ठीक है आप तसल्ली करें जी श्योर इंटरनेट वो भी हुआ हो तो कोई कॉल नहीं हो मेरा बॉस वो बोलना चाहिए 5595 कॉल करने के बाद ही करता हूँ छोटा है तेरे मुंह पर थोड़ा जैसा फर्क होता है अग्रेसिव को मतलब कितना खर्चा आ जाएगा आया तो मैं बांध के आया ना तो चलना निकलना मुश्किल होता है अब एक रात को जो होता है ना सेकंड हैंड फर्क करता है प्राइस का फर्क अच्छा दूसरा ना मैं वो वैसे बात को मेरा जो है मकसद लेने वाला छोटा भाई है उसने लेना है वो गेम डेवलपमेंट करता है और गेमिंग तो उसकी रिक्वायरमेंट जो है ना वो कह रहा है 16 GB रैम चाहिए साथ एक बार छोड़ के ना किस दूसरा करें वैसे जो परफॉर्मेंस जब आप हमारे से देखें वो 188 तो मिल रही है तो वो पूरे साल मतलब न्यू है मतलब तैयार है मैं ये कह रहा हूँ तो न्यू में इतने पैसे डाले नहीं पड़ा हुआ नया पता करना पड़ेगा लेकिन तो मैं ये पता करना चाह रहा हूँ इतनी स्पेक्स तो इतना फंस गया 60-70 बड़ी यूनिवर्सिटीज में लोकल वही भेजना पड़ेगा लोकल यहाँ से आप पाकिस्तान में कहीं भी लोकल ही नहीं बैठ रहते हैं तो रेट और ज़्यादा है वो 275 में चला गया रेट सेकंड जनरेशन को ट्राई ले लेंगे नहीं मिलती तो फिर चेंज करवा लीजिए नहीं वो पता करूँ फ्रंट का पीस है हाँ फ्रंट का पीस है और छोटे छोटे और कवर भी हैं अगर मिल जाए तो लग जाएंगे ना हो तो
ना हो तो इनकी तो खैर है, वो फ्रंट वाला जो पीस है ना वो थोड़ा अजीब है। खुलने जुलने में लैपटॉप का कोई और पीस घर में पड़ा मैं इसीलिए खोलने से इस बंदे के पास जेन्युइन स्पेक्स थे जो आता है ना उसकी मैं आइडिया दे रहा हूँ तो मिलता भी है कि नहीं। हाँ मिला तो आप मैंने आज ये नेटवर्किंग वाली कंपनी ऐसे उसके इस्तेमाल में कोई आदमी होगी ना इससे बुरा ट्राई करना है अगर रिपेयरिंग का कहूँगा तो कब बाद एडिट कर रहा हूँ। आगे सेक्टर में ऊपर कंप्यूटर है बंद है। तो भाई कब है यार तू? आज दे जाता हूँ ठीक है फोन पे आप दे दूँगा आपको किसने कहा है बंद है ऊपर एक लड़के वाले ने कहा चलिए तो आते ही ये रसीद बना लो, अगर चेक भी कर लो।